एक दफा एक जंगल में कुछ पक्षी मिलजुल कर रहा करते थे। उनकी आपस में कभी लड़ाई नहीं हुई थी। हर कोई एक दूसरे का बहुत ख्याल रखता। रानो चिड़िया ने बड़े सालों के बाद 3 अंडे दिए थे। वो अपने अंडों को पाकर बहुत खुश थी। या अल्लाह, तेरा शुक्र है जो इतने सालों के बाद तूने मुझे 3 अंडे दिए। अब मैं अपने अंडों की बहुत अच्छे से रक्षा करूंगी और अपने बच्चों को बहुत अच्छा पंछी बनाऊंगी। थोड़ी देर के बाद रानो के घर चीनू चिड़िया आती है। तुम्हें बहुत बहुत मुबारक हो रानो बहन। सच में मैंने जब से ये सुना है तो मुझे बहुत खुशी हो रही है। मैं तो अपनी बहन के घर दूसरे जंगल गई हुई थी। मैं आज सुबह ही लौटी हूँ। चलो बहन, अब मैं चलती हूँ। मैं तो तुम्हें विदाई देने आई थी। अब अपने अंडों का बहुत ख्याल रखना। कुछ ही दिनों में जब इनमें से बच्चे बाहर आ जाएंगे तो देखना तुम्हारी जिंदगी कैसे बदल जाएगी। ये कहकर चीनू वापस चली जाती है। इन पक्षियों की जिंदगी ऐसे ही इकट्ठे गुजर रही थी कि एक दिन एक उल्लू चुड़ैल इस जंगल के ऊपर से गुजर रही थी। हा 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 हा। अरे वाह, ये जंगल तो बहुत हरा भरा लग रहा है और मुझे भूख भी बहुत लग रही है। तो क्यों ना मैं इस जंगल में कुछ दिनों के लिए रहने लग जाऊं। चल भी चुड़ैल, अब तेरा अगला ठिकाना यही जंगल है। फिर वो चुड़ैल अपने मंत्र से एक घोंसला बना लेती है और रात को जब उस जंगल के सारे पक्षी सो रहे थे तो वो बारी बारी सभी पक्षियों के घोंसलों का चक्कर लगाने लगी। चुड़ैल ने देखा कि रानो के घोंसले में 3 अंडे हैं और रानो सो रही है। उसने अपना जादू चलाया और उसके अंडे बाहर निकाल लिए। चुड़ैल अंडे लेकर गायब हो जाती है। फिर सुबह हो जाती है और रानो चिड़िया जब ये देखती है कि उसके अंडे तो घोंसले में नहीं हैं। हाय रब्बा, मेरे अंडे कहाँ गए? आखिर कौन आया जो मेरे अंडे चुरा कर ले गया? थोड़ी ही देर में पूरे जंगल में शोर मच चुका था कि रानो चिड़िया के अंडे चोरी हो गए हैं। फिर चीनू चिड़िया रानो चिड़िया से मिलने आती है। हाय हाय बहन, ये क्या हो गया? अभी तो हमारी खुशी पूरी भी नहीं हुई थी कि किसी ने पहले ही अंडे चुरा लिए। सत्यानाश जाए उसका जिसने तुम्हारे अंडे चुराए हैं। वैसे ये सब हुआ कैसे? बस क्या बताऊं बहन तुम्हें। मैं तो अपने घर का दरवाज़ा अंदर से बंद करके सोई थी। मैं तो खुद अभी तक ये समझ नहीं पा रही कि आखिर मेरे अंडे कैसे चुराए किसी ने। फिर इसी तरह रोने धोने में सारा दिन गुजर जाता है और अगले दिन चीनू ने भी 2 अंडे दे दिए। लेकिन चीनू तो रानो की वजह से बहुत डरी हुई थी, क्योंकि जब भी चोरी होती थी रात के वक्त होती थी। उस दिन चीनू अपने अंडों को अपने पंखों में दबाकर बैठी थी। मैं नहीं चाहती कि कोई मेरे अंडे भी चोरी कर ले। मैं ऐसा करती हूँ, मैं अपने अंडों को अपने पंखों में दबा कर रखती हूँ और मैं आज रात को सोऊंगी भी नहीं, बल्कि मैं अपनी आंखों में तेल डाल लेती हूँ ताकि मुझे नींद ना आए। फिर चीनू चिड़िया ऐसा ही करती है और तेल डालकर अपने अंडों की रक्षा करने लगती है। फिर आधी रात हो जाती है और उल्लू चुड़ैल फिर से पूरे जंगल का चक्कर लगाने लगती है। उल्लू चुड़ैल ये ढूंढ रही थी कि अब अगली बार वो किस घोंसले में वार करे। फिर वो चुड़ैल चीनू चिड़िया के घर की खिड़की से देखती है कि चीनू चिड़िया जाग रही है और अपने अंडों की रक्षा कर रही है। हाय,
ये चीनू की बच्ची तो जाग रही है और इसने अपने अंडे अपने पंखों में दबा रखे हैं। लगता है इस पर जादू करना पड़ेगा। फिर चीनू चिड़िया को चुड़ैल ने अपने जादू से अपने वश में कर लिया और अपना हाथ लंबा करके चीनू से उसके दोनों अंडे ले लिए। चीनू बेचारी तो चुड़ैल के जादू के असर में थी। उसको पता भी नहीं चला कि उससे उसके अंडे भी छिन चुके हैं। चुड़ैल के जादू का असर सुबह ख़त्म हो गया था और जब चीनू होश में आई तो उसने देखा कि उसके घोंसले में भी अंडे नहीं हैं। चीनू ये देखकर रोने लगती है। चीनू अभी रो रही थी कि कालू कौवा आ जाता है। चीनू बहन, मैंने सुना है तुम्हारे भी अंडे चुरा लिए गए हैं। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि जब भी चोरी होती है तो वो रात में ही होती है। तुम रोना बंद करो, मैं इस मामले को अपने तरीके से हल करने की कोशिश करता हूँ। कालू चीनू के घर से वापस आ जाता है। फिर कालू सारे जंगल का चक्कर लगाने चला जाता है। कालू उड़ता हुआ जब बरगद के पेड़ के पास पहुंचा तो उसने देखा कि वहाँ एक नया घोंसला बना हुआ था। अरे, ये घोंसला यहाँ कहाँ से आया? पहले तो ये यहाँ कोई घोंसला नहीं था। फिर कालू कुछ सोचे बिना ही इस घोंसले में चला जाता है। जब वो अंदर गया तो वो ये देखकर हैरान रह गया था कि वहाँ अंडों के छिलके और हड्डियाँ पड़ी नज़र आ रही थीं और वो अच्छी तरह से समझ चुका था कि वो घोंसला किसी चुड़ैल या जादूगरनी का है। अभी तो शुक्र है कि कालू जब वहाँ गया तो चुड़ैल घर पर नहीं थी। फिर कालू के जहन में एक आइडिया आता है और वो उस घोंसले से बाहर निकलकर एक बड़े से पत्ते के पीछे छुप जाता है, ये देखने के लिए कि आखिर यहाँ कौन आता है। फिर रात हो गई थी और वो चुड़ैल अपने घर आ गई। कालू ने चुड़ैल को अपनी आंखों से देख लिया था, इसीलिए उसने बड़ी समझदारी से काम लिया और वहाँ से निकलकर सीधा जादूगर तोते के पास जाता है। कालू वहाँ जाकर उसको सारी बात बता देता है। जगड़ बेड़ियाँ शो शंपक शो। अच्छा, बस इतनी सी बात थी। तुम नहीं जानते कालू, मगर मैंने अपनी जिंदगी में बड़ी बड़ी चुड़ैलों को रस्सियाँ डाली हैं। अच्छा, अब मेरी बात गौर से सुनो। ये अंडा लो और किसी तरीके से उस चुड़ैल को इस अंडे तक पहुंचाने का काम करो, क्योंकि उस चुड़ैल का इस अंडे को छूना बहुत ज़रूरी है। जब तक वो इस अंडे को हाथ नहीं लगाएगी, इस अंडे का जादू बेकार है। फिर जैसे ही वो इसको छुएगी तो वो इसमें कैद हो जाएगी। जादूगर तोते ने कालू को एक बड़ा सा अंडा दिया। वो एक जादुई अंडा था और देखने में वो अंडा शुतुरमुर्ग के अंडे जैसा लगता था। बस अब कालू को चुड़ैल को इस अंडे तक लेकर आना था। जादूगर जी, मैं ये सोच रहा हूँ कि अगर ये अंडा मैं खुद चुड़ैल के पास लेकर गया तो इसको तो शक हो जाएगा और वो कभी भी मुझसे ये अंडा नहीं लेगी। इसलिए मुझे एक आइडिया आ रहा है। मैं ऐसा करता हूँ, मैं किसी तरीके से चुड़ैल को यहाँ बुलाकर लाता हूँ ताकि अगर ये वाला जादू खराब भी हो जाए तो आप कोई दूसरा मंत्र पढ़ लेना। हाँ ठीक है, अब तुम जाओ और उसे बुलाकर लाओ। रात का वक्त था और कालू कौवा चुड़ैल के घोंसले के बाहर जाकर बड़बड़ाने लगता है। अरे, मैंने सुना है सूखे पेड़ के पास शुतुरमुर्ग ने एक बहुत बड़ा अंडा दिया है। क्यों ना मैं वो अंडा खा जाऊं, मेरी भूख भी मिट जाएगी। भाई मैं तो चला अंडे की दावत उड़ाने। अंदर चुड़ैल बैठी ये सब कुछ सुन रही थी।
और शुतुरमुर्ग के अंडे का सुनकर उसकी भी राल टपकने लगती है। चुड़ैल कालू के पहुंचने से पहले ही उस अंडे के पास पहुंच जाती है। वो कालू बेचारा जब तक यहाँ पहुँचेगा मैं इस अंडे को खा चुकी होंगी। बेवकूफ कहीं का, उसको क्या पता था कि मेरे पास तो जादू है और मैं अपने जादू की मदद से उससे भी पहले यहाँ पहुँच सकती हूँ। ऐसा कहकर चुड़ैल जैसे ही अंडे को छूती है, वो चुड़ैल उस अंडे में कैद हो जाती है। आयला, ये क्या हो गया? हाय, कोई मेरी मदद करो, मुझे बाहर निकालो यहाँ से। कोई है जो मुझे बाहर निकाले? यहाँ कोई नहीं है तुम्हें बाहर निकालने वाला। बड़ी मौज कर ली तुमने। हर रोज हमारे पक्षियों के अंडे चुरा कर ले जाती थी, अब इसी अंडे में कैद रहो, यही तुम्हारी सजा है। सड़ो अब इसमें। और इस तरह से कालू की समझदारी की वजह से जंगल के पक्षियों को चुड़ैल से निजात मिल गई।